और दोस्तों मैं हूं आपका अपना दोस्त मुकेश कुमार और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल फार्मेसी बाबा, जिसमें आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे एजिकोरिल डीएक्स सिरप के बारे में। ठीक है, एजिकोरिल डीएक्स सिरप क्या काम आती है, क्या काम नहीं आती है और क्या इसके फ़ायदे हैं, कितनी इसकी एमआरपी रेट है, कौन सी कंपनी की है, इन सभी के बारे में बताऊंगा। दोस्तों आजकल जैसे हम देखते हैं कि सर्दी का दौर स्टार्ट हो चुका है दोस्तों, और आम व्यक्ति के या फिर बच्चे हो या फिर बूढ़े हो या जवान हो, जो भी हो, सभी को सर्दी जुकाम होना आम बात है दोस्तों। ठीक है, इसी से संबंधित ये सिरप मिलेगी आपको एजिकोरिल डीएक्स। काफ़ी शानदार और ज़बरदस्त सिरप है दोस्तों। सबसे पहले हम बात करते हैं इस सिरप की कंपनी के बारे में। दोस्तों ये सबसेस्ट फार्मा कंपनी द्वारा बनी हुई थी दोस्तों, और इसकी एमआरपी रेट काफ़ी कम है दोस्तों, 69.80 रुपीज़। ठीक है, यानी कि 69.80 रुपये आपको इसकी एमआरपी रेट में आपको मार्केट में ये मिल जाती है दोस्तों। और यह एजिकोरिल डीएक्स नाम से मिलती है दोस्तों, और ये 100 ml की एक बोतल आती है दोस्तों। ठीक है, और इसमें जो साल्ट मिला होता है, ये साल्ट मिला होता है डेक्सीमेथाइलिन दोस्तों, और इसके अलावा इसमें एक मिला होता है हाइड्रोक्लोरिमेन और एक मिला होता है फेनिफेलिन HCl सिरप। ये इसमें मुख्य साल्ट मिले होते हैं दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे डेक्सामेथाइलिन जो कि 10 mg होता है, और क्लोरोफेनिन होता है जो कि 2 mg होता है। इसके अलावा इसमें फेनिफेलिन होता है जो कि HCl होता है, जो 5 mg इसमें मिला होता है दोस्तों। अब इसको लेना कैसे है दोस्तों? ठीक है, लेने के बारे में मैं बताऊं तो इसको लेने से पहले मैं इसके पीछे कुछ साइड इफेक्ट बता देता हूं दोस्तों। साइड इफेक्ट इसके क्या क्या होते हैं दोस्तों। ठीक है, सबसे पहले सबसे ज़्यादा इसका यूज़ किया जाता है जवार बुखार, यानी कि प्रागत जवार में। ठीक है, इसके अलावा खांसी में इसका सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जो या फिर एलर्जी, सर्दी जुकाम, या फिर नाक बहना हो और खुजली आना हो, कफ हो या फिर फ्लू हो, या पित्त हो, या फिर धूल की एलर्जी हो, यानी और सूखी खांसी हो। ठीक है, जैसे व्यक्ति को खांसी या सर्दी जुकाम हो जाता है और उसकी छाती के अंदर पित्त यानी कि मलगम जमा हो जाता है, उसको ये तोड़ने का काम करती है एजिकोरिल डीएक्स सिरप। काफ़ी शानदार और ज़बरदस्त, काफ़ी जल्दी ये अपना असर दिखाना स्टार्ट कर देती है दोस्तों। ये इसके थे बेनिफिट। अब मैं बताऊंगा इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट दोस्तों। साइड इफ़ेक्ट बताने से पहले मैं एक बात आपको और बता दूं, यह जो दवाई होती है वो आपको वैसे तो डॉक्टर की पर्ची द्वारा मिलने वाली दवाई होती है दोस्तों, और इस पे ये निर्भर करता है कि व्यक्ति आयु कितनी है और उसका स्वास्थ्य संबंधित पिछली जानकारी कैसी है, इन सभी के बारे में ये निर्भर करती है, इन सभी के ऊपर। ठीक है, इसके बाद ही लिया जाता है। कई बार देखते हो कि अगर बच्चे की उम्र 5 साल यानी कि 10 और 6 के बीच में है, यानी कि 12 साल से कम उम्र के बच्चे हैं, उसको एक ढक, यानी कि ये ऊपर का जो ढक होता है, अभी मैं आपको बता देता हूँ, ये जो होता है इसको पूरा दे देते हैं दोस्तों, लेकिन इसको पूरा नहीं देना है। जिस बच्चे की उम्र कम है दोस्तों 5 साल से, ठीक है, इस पर लिखा होता है दोस्तों, ये देखिए यहाँ पे 2.5 ml और 2.5 ml और एक होता है इसमें 7.5 ml इस पर मिला होता है दोस्तों। अब इसको देना कैसे? जिस बच्चे की उम्र 2 साल से 12 साल के बीच में कम है, यानी 5 साल तक, उसको 2.5 ml इसी को देना यहाँ तक। ठीक है, अगर इससे ज़्यादा है यानी कि 6-7 साल से ऊपर है तो इसको देना है 5 ml। और अगर बच्चा वयस्क यानी व्यक्ति वयस्क यानी जिसकी आयु 12 साल से ज़्यादा है, उसको पूरा यहाँ तक इसको एक ढक्कन देना है, सुबह और शाम 2 टाइम इसको देना है दोस्तों। ठीक है, अब मैं बताऊंगा इसके बेनिफिट तो मैंने बता दिया, साइड इफेक्ट बता देता हूँ दोस्तों। ठीक है, इसके साइड इफेक्ट भी आपको देखने को मिल सकते हैं दोस्तों, अगर इसका गलत इस्तेमाल करते हैं, आपका सही तरीके से इसका यूज़ नहीं करते हैं तो। जैसे लाल चकत्ती होना, सांस लेने में तकलीफ हो, या फिर जोड़ों में दर्द हो, चेहरे पे सूजन हो, ये इसके गंभीर साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा मध्यम में बात करें तो उलझन होना या फिर मति भ्रम होना, ठीक है, ये इसके मध्यम साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। और हल्के में बात करें तो कब्ज होना, मुंह सूखना, घबराहट होना, बेचैनी होना, या फिर पेट में दर्द होना, ये इसके कुछ
आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल जाती है। दोस्तों मैं काफ़ी ज़्यादा मेहनत के साथ ये वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। हाँ दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन और पे जाके प्रेस कर देना है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कर देना है, और जो भी वीडियो के बारे में या फिर इस सिरप के बारे में, अन्य किसी सिरप के बारे में आपको जो भी राय लेनी है मुझे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके ले सकते हो दोस्तों। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलते रहेंगे दोस्तों, और ऐसे ही नई दवाइयों के बारे में आपसे रोचक जानकारी आपके लिए लेते आएंगे दोस्तों।